दोस्तों बाइक पर बनाया गया ये जुगाड़ मैंने आपको पहले भी दिखाया था, लेकिन आज हम इस वीडियो में आपको लाइव दिखाएंगे कि हमारे किसान भाई इस जुगाड़ का यूज कैसे करते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, किसान ने कपास की बुवाई की है और उनके खेत में काफ़ी ज़्यादा खरपतवार हो गए हैं। तो आप अब इस जुगाड़ से देखिए कैसे इन खरपतवार को हटाते हैं। कुछ इस प्रकार से कल्टीवेटर को रख देते हैं और ऐसे बाइक को चलाते जाते हैं और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से निदाई गुड़ाई और खरपतवार को इकट्ठा किया जा रहा है। यदि दोस्तों आप भी ये जुगाड़ बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट जरूर करें और कमेंट में अपना नंबर दें, जिससे हम आपको कांटेक्ट कर सकें।